दोस्तों संसार का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी बाज है, जो 180 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है। और जब ये डाइव लगाती है, कहने का मतलब जब ये अपने शिकार के लिए ऊपर से नीचे की तरफ आता है, तब इसकी गति 360 किलोमीटर हो जाता है। और दोस्तों बाज एक ऐसा शक्तिशाली पक्षी है जो लगभग 6 किलो का वजन उठाकर आकाश में उड़ सकता है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और ऐसे ही रियल अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।